नमस्ते प्यारे बच्चों। कहानी शुरू करने से पहले लाइक बटन दबाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि लिटिल कृष्ण की और भी मजेदार कहानियाँ आपको मिलती रहें। एक दिन गोकुल में अचानक जोर जोर की आवाजें आने लगी। धूम धूम धूम। गाँव वाले घबरा गए। ये कैसी आवाज है? सबने पूछा। लिटिल कृष्ण मुस्कुराते हुए बोले, मैं देख कर आता हूँ। कृष्ण खेतों की ओर गए। वहाँ एक बड़े पत्थर के पीछे एक छोटा सा गोलमटोल शोर दानव था। उसका नाम था धूम धूम। धूम धूम जोर जोर से पैर पटक रहा था, डंडे बजा रहा था और कह रहा था, मुझे चुप्पी बिल्कुल पसंद नहीं है। सब कुछ बहुत शांत है। कृष्ण ने प्यार से पूछा, धूम धूम, तुम इतने चिड़चिड़े क्यों हो? धूम धूम बोला, मुझे खेलना है, मुझे मजेदार आवाजें चाहिए। कृष्ण मुस्कुराए। उन्हें एक अच्छा विचार आया। उन्होंने गांव के बच्चों को बुलाया और कहा, आओ हम सब मिलकर धूम धूम के लिए खुशियों का संगीत बनाएं। कुछ बच्चे ताली बजाने लगे, कुछ ढोल और बर्तन बजाने लगे। कृष्ण ने अपनी बांसुरी बजानी शुरू की। टप टप, धूम धूम, ताल ताल। धूम धूम की आंखें चमक उठीं। वह नाचने लगा, हंसने लगा और बोला, वाह, ये तो बहुत मजेदार है। पूरा गांव हंसी, संगीत और खुशियों से भर गया। धूम धूम बोला, धन्यवाद कृष्ण, अब मैं चिड़चिड़ा नहीं हूँ। कृष्ण हंसते हुए बोले, देखा दोस्तों, मिलकर खेलने से चिड़चिड़े दिल भी खुश हो जाते हैं। सब बच्चे, गांव वाले और धूम धूम खुशी खुशी नाचने लगे। गोकुल उस दिन सबसे खुश गांव बन गया। कहानी की सीख, मोरल, मिलजुल कर खुशी बांटने से चिड़चिड़ापन भी मुस्कान में बदल जाता है।